एक गरीब बच्चा भूख से परेशान है, लेकिन उसके पास खाने के लिए सिर्फ एक बिस्कुट का टुकड़ा बचा है। तभी एक कुत्ता उसे लड़की की तरफ चलकर आ रहा होता है और उसे लड़के से बिस्किट मांगता है। लड़का बिना सोचे समझे अपना आधा बिस्किट तोड़कर उसे कुत्ते को दे देता है। कुत्ता बिस्किट खाकर बहुत खुश हो जाता है और लड़का कुत्ते को खुश होता देखकर मुस्कुराने लगता है। तभी वहां पीछे से उस लड़के की माँ आ जाती है और लड़के को गोद में उठकर जाने लगती है। फिर कुत्ता उसे लड़की का शुक्रिया करता है। लड़के के प्यार के लिए एक लाइक तो बनता है ना। और अगर इसका पार्ट 2 चाहती हो तो सब्सक्राइब करो।